ब्रदर यहाँ से बजिंग की आवाज़ आ रही है जो आप सुन रहे हैं कंटिन्यूस ना, ब्रर की, ये ट्रांसमिशन साइट से आ रही है इस जगह से। जब मैं थ्रॉटल पोजीशन सेंसर को डिसंगेज करता हूँ तब ये बंद हो जाएगी आवाज़। देखें आप, ये आवाज़ बंद हो गई है जब थ्रॉटल पोजीशन सेंसर को मैंने डिसंगेज कर दिया है। अब ऐसा है कि थ्रॉटल पोजीशन सेंसर इस वक्त बिल्कुल मिडल पे सेट है, बिल्कुल मिडल, जो मिडल पॉइंट से वहाँ पे सेट हुई हुई है। एक अभी मैंने लगा दिया है, अब आवाज़ नहीं आ रही है, लेकिन अब फिर स्टार्ट हो जाएगी जब मैं इग्निशन को ऑफ करके ऑन करूँगा। ये इग्निशन ऑफ हुआ, फिर इग्निशन ऑन, ये अगेन स्टार्ट हो गई है। जो पुराना थ्रॉटल पोजीशन सेंसर था वो मैं लगाता हूँ जब, और उसको जब मैं सेट करता हूँ उसके डायल को घुमाता हूँ तब फिर ये आवाज़ आनी शुरू हो जाती है।